दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके टीवी स्क्रीन पे कुछ चैनल्स पे आवाज़ आती है और कुछ चैनल्स पे आवाज़ नहीं आती है, नो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, उसे ठीक कैसे करना है। तो आपको क्या करना है, अपने सेट टॉप बॉक्स के रिमोट में मेन्यू का बटन दबाना है आपने, और मेन्यू बटन नीचे से एक खुल जाता है, माई डिश टीवी ऑप्शन आएगा और इस वाले ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है। आपके टीवी स्क्रीन पे ये दिक्कत आएगी तो बहुत ही जल्दी ये ठीक कर लोगे, नो साउंड की दिक्कत। और यहाँ पर आपने क्या करना है, लैंग्वेज का जो ऑप्शन देख रहे हैं, लैंग्वेज एंड सेटिंग, इस वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है। और इसे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, इसमें एक जो फाइल निकल करके आती है उसको आपने देखना है। यहाँ पर आप देख रहे हैं लैंग्वेज सेटिंग, और नीचे देख रहे होंगे 5.1 जो आ रहा है ये नो आ रहा है। अगर आपका यहाँ पर यस हो रखा होगा, जैसे कि यस मैंने अभी कर दिया है ये, और यस करने के बाद में मैं आपको कुछ चैनल चेक करा देता हूँ। अगर आपके जो चैनल्स पे आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही है वो आप देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं आपको लगाता हूँ, सेट हो गया, और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जिसमें 5.1 लिखा हुआ आएगा। तो यहाँ पर मैं आगे को एक चांस और आगे बढ़ाता हूँ, और यहाँ पर आप देख रहे हैं GTV HD 5.1 आ रहा है लिखा हुआ। और जैसे कई बारी चैनल्स में आवाज़ जैसे 5.1 आ रहा है, इस पर आवाज़ आ रही होगी, और कुछ चैनल्स पे अब 5.1 नहीं आता लिखा हुआ, तो उन चैनलों पे आवाज़ नहीं आ रही होगी। तो आपको यही सारी कुछ चेक कर लेना है अपने सेटिंग्स में कि 5.1 ऑन तो नहीं है। इसे आपने हमेशा ऑफ़ करके रखना है। अगर आपका ये ऑन रहता है तो जैसे नो है तो ठीक है, यस है तो समझ लो दिक्कत है, आपके टीवी में प्रॉब्लम आएगी, साउंड नहीं आएगा। कुछ चैनल पे साउंड आएगा, कुछ चैनल पे साउंड नहीं आएगा। तो इसे ठीक इसी तरीके से कर सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगी हो, हेल्पफुल लगी हो, या आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गई हो बिना टेक्नीशियन बुलाए, तो कमेंट सेक्शन में एक कमेंट ज़रूर कर देना कि आपका टीवी ठीक हुआ है नहीं हुआ। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ में। थैंक यू।